नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आपकी सैमसंग के कीपैड मोबाइल के अंदर आपकी साउंड कम नहीं कर रहा है या फिर आपको लग रहा है कि आपकी स्पीकर कम नहीं कर रहा है, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा इस प्रॉब्लम का सॉल्व कैसे करोगे। तो इसके लिए क्या करना है, आपके मोबाइल में मेनू के अंदर जाओ और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखेगी। आपको क्या करना है, आपको सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर जाने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेगी। यहाँ पे आपको जाना है प्रोफाइल्स के अंदर। प्रोफाइल्स के अंदर जाने के बाद यहाँ पे नॉर्मल, साइलेंट, ड्राइविंग, मीटिंग, आउटडोर बहुत सारे ऑप्शन दिखेगी। अगर किसी और सेव है तो आप नॉर्मल सेव कर लो, नॉर्मल सिलेक्ट कर लो और यहाँ पे लेफ्ट वाला की ऊपर की जो बटन को दबाकर आप एडिट के अंदर चले जाओ। एडिट के अंदर जाना है, आप सेव के अंदर मत जाओ, एडिट के अंदर जाओ और यहाँ पे देखो कॉल अलर्ट टाइप, कॉल रिंगटोन, आपको नीचे आ जाना है। नीचे आ जाना है और यहाँ पे देखो वॉल्यूम मिलेगा। ये जो वॉल्यूम दिख रहा है इसके अंदर आपको जाना है ओके बटन दबाकर। और वॉल्यूम के अंदर जाने के बाद क्या करना है मैं बता देता हूँ। यहाँ पे जो सारी की सारी कॉल अलर्ट टाइप, मैसेज अलर्ट टाइप, ये आपको एकदम फुल कर देना है। आपको फुल कर देना है। ये मैसेज अलर्ट टाइप फुल कर देता हूँ। अब कीपैड टोन मतलब जब भी मैं कीपैड दबाऊंगा, ये है अलार्म टोन या फिर अलर्ट टोन। किसी भी अलर्ट पर आपकी जो रिंगटोन बजता है तो यहाँ पे सब फुल कर दो और उसके बाद आप सेव करके बैक आ जाओ। तो बैक आ जाओ, आपकी जो साउंड की प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगा।